दुनिया की 5 सबसे तेज चलने वाली बाइक्स। दोस्तों इस वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखना क्योंकि नंबर 1 बाइक की स्पीड इतनी ज़्यादा है कि उसे ना तो कोई कार और ना तो कोई बुलेट ट्रेन हरा सकती है। नंबर 5 कावासाकी निंजा ZX14R। दोस्तों आपने कावासाकी की निंजा बाइक्स के बारे में कभी ना कभी सुना होगा, जो कि अपनी हाई स्पीड के लिए पूरी दुनिया भर में जानी जाती है। इस निंजा ZX14R बाइक में 1352 सीसी का 4 स्ट्रोक लिक्विड कूल इनलाइन 4 इंजन लगा है जो 190 हॉर्स पावर जनरेट करता है, जिसकी मदद से ये बाइक 0 से 90 किलोमीटर/आवर की स्पीड तक केवल 2.5 सेकंड्स में पहुंच जाती है। और बात करी जाए इस बाइक की टॉप स्पीड की तो वो 299 किलोमीटर/आवर की है, जिसकी वजह से ये बाइक नंबर 5 पे आती है। नंबर 4 हायाबुसा GSX 1300R। सुजुकी कंपनी की हायाबुसा बाइक पूरी दुनिया भर में जानी जाती है। ये बाइक अपने अनोखे डिज़ाइन और तेज़ स्पीड की वजह से पूरी दुनिया भर में आज फेमस है। इस बाइक में ताकतवर 1340 सीसी का 4 सिलेंडर इंजन लगा है, जिसकी मदद से ये बाइक 0 से 65 किलोमीटर/आवर की स्पीड करीब 1.9 सेकंड्स में कवर कर लेती है और 0 से 90 किलोमीटर/आवर की स्पीड को 3.2 सेकंड्स में पार कर देती है। और अपने पावरफुल इंजन की मदद से इस बाइक की टॉप स्पीड 312 किलोमीटर/आवर की है। नंबर 3 MTT टर्बाइन Y2K। इस सुपर बाइक के बारे में शायद ही आपने कभी सुना होगा। ये बाइक काफ़ी शानदार और ताकतवर है क्योंकि इसमें रोल्स रॉयस का एलिसन इंजन का इस्तेमाल किया गया है, जो कोई आम बात नहीं होती। ये इंजन 420 हॉर्स पावर जनरेट करता है और इस बाइक की बॉडी को एल्यूमिनियम एलॉय से बनाया गया है, जिसकी कारण इसका वजन केवल 227 kg है। और बात करी जाए इस बाइक की टॉप स्पीड की तो वो 365 किलोमीटर/आवर की है और इस बाइक का इस्तेमाल तो एक टॉर्क्यू नाम की मूवी में भी किया गया है। नंबर 2 कावासाकी निंजा S2R। एक बार फिर से नंबर 2 पर है निंजा बाइक और ये निंजा S2R मॉडल दुनिया की दूसरी सबसे तेज चलने वाली बाइक है। इस बाइक में 998 सीसी का सुपर चार्ज DOHC इनलाइन 4 इंजन लगा है जो 310 हॉर्स पावर जनरेट करता है। और इस बाइक ने जून 30, 2016 को 26 सेकंड्स में 400 किलोमीटर/आवर की स्पीड को हासिल कर ली थी। इस रिकॉर्ड को ओस्मान गाजी ब्रिज टर्की में बनाया गया था, जिसके ड्राइवर कैनन सोफुग्लू थे। और इस बाइक की टॉप स्पीड 400 किलोमीटर/आवर की है और इस बाइक की कीमत करीब 72 लाख रुपीस है। नंबर 1 पर आती है डज टॉमहॉक। तो ये है अभी तक की पूरी दुनिया की सबसे तेज चलने वाली बाइक। इस बाइक का डिज़ाइन काफ़ी शानदार है और ये एक बीस्ट बाइक है क्योंकि इसमें 8.3 लीटर का V10 SRT डज वाइपर इंजन का इस्तेमाल किया गया है जो 500 हॉर्स पावर जनरेट करता है। ये बाइक 0 से 96 किलोमीटर/आवर की स्पीड तक केवल 1.5 सेकंड्स में पहुंच जाती है और इसकी टॉप स्पीड जानकर आपका दिमाग चकरा जाएगा। इसकी टॉप स्पीड 680 किलोमीटर/आवर की है और इस बाइक की कीमत $550K है, यानी कि करीब 3.8 करोड़ रुपीस। सो थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक एंड शेयर कीजिए और भी ऐसी अमेजिंग वीडियोस को देखने के लिए इन्फो अनलॉक को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा दीजिए।